باب الصلاة والسلام على من لا نبی بعد اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وانکحوا الایام منکم قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم النکاح من سنتی آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اس وقت جس معاشرے میں ہم زندگی گزار رہے ہیں پوری امت مسلمہ بلکہ پوری انسانیت کو دو مسئلے درپیش ہیں. نمبر ایک، معاشرے میں نکاح نہیں ہو رہے. نمبر دو، نبھا نہیں ہو رہے. نکاح کا نہ ہونا اور کم ہونا بہت بڑا مسئلہ ہے، اور نکاح کے بعد نبھا کا نہ ہونا اس سے بڑا مسئلہ ہے. ہر دوسرے گھر کے اندر یہ مسئلہ موجود ہے. نکاح نہ ہونے کی وجہ بھی ہماری عملی کمزوری ہے، اور نبھا نہ ہونے کی وجہ بھی ہماری اپنی عملی کمزوری ہے. شریعت میں سب سے زیادہ آسان کام نکاح ہے. آج ہمارے معاشرے میں اس کو سب سے مشکل بنا دیا گیا ہے. ایک صاحب کو، ایک مسلمان مرد کو یہ خبر ملے کہ آپ کے ہاں بچی پیدا ہوئی ہے، تو بچی کے پیدا ہونے کے دن سے لے کر اس کی رخصتی تک یہ ساری زندگی باپ کی اس پریشانی میں گزر جاتی ہے کہ میں اس بچی کی شادی کیسے کروں گا. اور اس کی وجہ ہمارے اپنے بنائے ہوئے غلط معیار ہیں، ہماری اپنی بنائی ہوئی اور لگائی ہوئی پابندیاں ہیں جس کی وجہ سے نکاح مشکل ہو رہے ہیں. مگر نہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں صحابہ کرام موجود ہوتے، اور صحابہ کرام میں سے ہی کوئی عرض کرتا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری بیٹی جوان ہو گئی ہے، میں اس کا رشتہ کرنا چاہتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دیتے کہ بھائی یہ صاحب ہیں، آپ ان کو جانتے ہیں، ان کی بیٹی کا رشتہ درکار ہے. تو بھائی آپ میں سے کوئی اگر اس رشتے کے لیے راضی ہو تو بتائے. مجلس میں ہی سے کوئی آدمی کھڑا ہو جاتا اور کہتا جی میں اس نکاح کے لیے تیار ہوں، اور بسا اوقات مجلس میں نکاح ہو جاتا اور بسا اوقات اگلی مجلس میں نکاح ہو جاتا. تو یہ جو لمبے چوڑے تکلفات نکاح کے معاملے میں آج ہمارے ہاں آ گئے ہیں، پریشانیاں اس وجہ سے بڑی ہیں. مگر نہ شریعت میں نکاح نہایت آسان چیز ہے. نکاح میں چند چیزیں ایسی ہیں جو خیال رکھنے کی ہیں. قرآن کریم کا حکم ہے وانکحوا الایام منکم، تم میں سے جو حضرات بے نکاح ہوں ان کا نکاح کر دیا کرو. نکاح کرنے کا حکم ہے، کروانے کا حکم ہے. جو بڑا ہے وہ کروائے گا، جو خود مبتلا بھی ہے وہ نکاح کرے گا. نکاح کہاں کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے؟ پہلی بات کہاں کرنا چاہیے. ہمارے ہاں جو معیار ہے آج،
वो ये है, बच्चा हो या बच्ची हो, उसके लिए निकाह का मसला सामने आए तो मैयार ये होता है कि भई बच्चा दरकार है बच्ची के लिए, तो बच्चा खूबसूरत भी हो, पढ़ा लिखा भी हो, जाती कारोबार भी हो और ख़ानदानी वजाहत वाला भी हो, ये सारे मेयार हैं। जितनी पढ़ी लिखी हमारी बच्ची है, इतना पढ़ा लिखा बच्चा हो। अब हर घर को और हर एक को ये सारी सिफ्टें तो नहीं मिलती। इसी तरह बच्ची के बारे में मामला है कि बच्चे की शादी करनी है, बच्ची खूबसूरत भी हो, पढ़ी लिखी भी हो और बड़ा अच्छा खासा जहेज लेके आए और ख़ानदानी वजाहत वाली हो, सारी चीज़ें हैं। लेकिन मसला ये है कि इस दुनिया के अंदर अगर गोरे रंग के लोग हैं तो काले रंग के भी तो हैं, वो कहाँ जाएंगे? अगर पढ़े लिखे लोग हैं, कुछ ऐसे भी हैं जिनकी तालीम माशरे में कम है, वो कहाँ जाएंगे? अगर आला हसब नसब वाले हैं जो तो दूसरे हैं, आखिर निकाह की ज़रूरत तो उनकी भी है। शरीयत ने ये मयार निकाह के लिए नहीं दिया। शरीयत ने जो निकाह के लिए मयार दिया वो ये है कि आपने अपने बच्चे और बच्ची का रिश्ता करना है तो आप उसकी नस्बी शराफत को देखें, उस ख़ानदान के तौर तरीके को देखें, उनकी सीरत को देखें, उनकी दीनदारी को देखें। आज दीनदारी को कोई नहीं देखता। रिश्ता देखने के लिए जाते पहले पूछते हैं, हाँ भी स्कूल कितना कुड़ी पढ़ी हुई है? कभी ये नहीं पूछा बेटा अपना कुरान पाक भी नादरा पढ़ा है कि नहीं पढ़ा, को दीन के बुनियादी पाकी नपाकी के मसाइल का आपको इलम भी है कि नहीं, ये नहीं पूछते। जहाँ फैसले सिर्फ खूबसूरती पर होंगे वहाँ आगे तबाही तबाही है, जहाँ फैसले दीनदारी और अच्छी सीरत पर होंगे वहाँ आगे कामयाबी कामयाबी है। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सब के साथ बतलाया है कि कैसी औरत से शादी करें। तवज्जो करना ज़रा, आजकल हमारे यहाँ निकाह के लिए मयार ये है, लड़के वाले आम तौर पर रिश्ते देखने चलते हैं तो कहते छोटी सी फैमिली हो, बड़ी फैमिली ना हो, घर में चंद एक लोग हों। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है निकाह के मामले में, आपने फरमाया तज़व्वुजुल वदूद अल वलूद फइन्नी मुकासिरुम बिकुमुल उमम, फरमाया निकाह करना हो तो ऐसी औरत से करो जो खामन से मोहब्बत करने वाली हो। नंबर दो, वलूद, ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाली हो। क़यामत के दिन मैं अपनी उम्मत के ज़्यादा होने पर फ़ख्र करूँगा। तो जो करना, आपने फरमाया ऐसी औरत से शादी करो जो कि खामन से मोहब्बत करने वाली है। आजकल मोबाइल ने जो तबाही मचाई है, निकाह किसी और के साथ है, मोहब्बत कहीं और भटकी फिर रही है, इसकी वजह से तलाक़ें हो रही हैं, इसकी वजह से निभा नहीं हो रहे। और ये जो छोटी सी फैमिली हो, शरीयत के मिजाज के ख़िलाफ़ है, हुज़ूर नबी पाक सल्लम की मंशा के ख़िलाफ़। आपने फरमाया शादी वहाँ करो जो औरत बच्चे ज़्यादा पैदा करने वाली हो। अब ये कैसे पता चलेगा कि भाई ये औरत ज़्यादा बच्चे पैदा करेगी इसलिए यहाँ शादी करें? तो भाई उसकी वालिदा को देखा जा सकता है, उसकी बड़ी बहनों को जिनकी शादी हो उनको देखा जा सकता है, उसके ख़ानदान की बाकी औरतों को देखा जा सकता है कि भाई उनके यहाँ बच्चों की मामला क्या है। तो मेरे भाइयों, अगर जो शरीयत ने मयार दिया है, अगर उस मयार पर शादियाँ होंगी तो बरकात भी होंगी। आजकल हमारे यहाँ मुश्किल एक मुहिम चल रही है, बच्चे दो ही अच्छे हैं,
हाँ जी, बाल ज़्यादा जंजाल ज़्यादा, अजीब व गरीब कहानियाँ घड़ी हुई हैं, इसका हकीकत से दूर का भी ताल्लुक नहीं है। खुशहाली का ताल्लुक बच्चों के कम होने से नहीं है, खुशहाली का ताल्लुक असल में बच्चों की दीनी तरबियत के साथ है। अगर वालदैन ने अपने बच्चों की तरबियत अच्छी की है, मुस्तकबिल में बच्चे अपने वालदैन का सहारा बनेंगे। अगर तरबियत नहीं की तो वही बच्चे जो हैं फिर वालदैन को बड़ा होने के बाद आंखें दिखाएंगे। तो ये बच्चे तो ही अच्छे, और इसके पीछे ये सोच फैमिली छोटी सी हो, ये शरीयत का मिजाज नहीं है। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसावकात जिससे बहुत ज़्यादा खुश होते, उसके माल और औलाद में बरकत की और उसके ज़्यादा होने की दुआ करते। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम हैं और बड़े करीबी हजरात में से हैं। 10 साल उन्होंने हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी खिदमात के सिलसिले में उनके हक में दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा आक्सिर मालहू ववलदहू, फरमाया अल्लाह इनको माल भी ज़्यादा अता कर, औलाद भी ज़्यादा अता कर। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी वफात से कुछ वक़्त पहले ख़ुद इरशाद फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे बारे में दुआएं दी थी, अल्लाह इसको माल ज़्यादा दे, मेरे पास इतना माल है कि मुझे खुद भी अंदाज़ा नहीं है कितना है, और फरमाया कि औलाद के ज़्यादा होने की दुआ दी थी, मेरे इस वक्त पोते और नवासों की तादाद 100 से ज़्यादा है। तो हुजूर जिससे खुश होते उसको औलाद के ज़्यादा होने की दुआ देते, जबकि हमारी सोच यह बच्चे कम होने चाहिए। ख़ानदान ऐसा ढूंढो कि जिनके यहाँ बच्चे कम होते हो, फिर एक एक और दो दो बच्चों की ख्वाहिश पर फिर वही बच्चा एक होता है, नाफरमान होता है, फिर सारी ज़िंदगी रोते हैं। अरे आपके 3 बच्चे हों, 4 बच्चे हों, 5 बच्चे हों, अरे उनमें 3 नाफरमान हो जाए, 3 तो काम के निकल आएंगे और 2 तो काम के निकल आएंगे, अगर होगा ये को वो भी काम का निकला तो फिर क्या करेंगे, फिर सारी ज़िंदगी रोएंगे। शरीयत के मिजाज को समझें। तो शादी में जो मयार हमने तय कर रखा है ये शरीयत का मिजाज नहीं है। अब ये लंबे चौड़े जहेज़ का जो तसव्वुर है, शरीयत में इसका तसव्वुर नहीं है। आप कुछ चीज़ें देना चाहते हो अपनी बच्ची को और आप पर कर्ज़ा भी नहीं चढ़ता मोहब्बत की बिना पे, ये भी कोई शरीयत के मिजाज के ख़िलाफ़ नहीं है। लेकिन पूरी ज़िंदगी सलाहियतें इस पर खर्च कर देना और बाप की सारी ज़िंदगी इस फिक्र में गुजर जाए कि मैंने अपनी बेटी का लंबा चौड़ा जहेज बनाना कैसे है, ये शरीयत के मंशा के ख़िलाफ़ है। एक दोस्त मुझे वाक़या सुना रहे थे कि मैं अस्पताल में एक दिन गया और मेरा अस्पताल जाना हुआ, तो मैंने देखा एक नौजवान बच्ची, उसके रिश्तेदार उसको पकड़ रहे हैं और वो भाग भाग कर जो है ना अस्पताल के गेट से बाहर जा रही है। मैं बड़ा हैरान हुआ कि जवान बच्ची है और ये माँ बाप और रिश्तेदार उसको पकड़ के लाते हैं फिर भाग जाती है, ये क्या मसला है, क्या परेशानी है। मैंने एक अजीज से पूछ लिया कि क्या मसला है, तो उसने कहा कि इस बेचारी की मंगनी की है, ससुराल वालों ने लंबे चौड़े जहेज़ का मुतालबा किया है और हमारे पास इसकी गुंजाइश नहीं है, हमने ये फैसला किया कि बच्ची का एक गुर्दा बेच देते हैं, एक गुर्दा बेच देंगे तो उससे इसका जहेज़ बन जाएगा। तो हमने डॉक्टरों से बात की है, 3 लाख रुपए का, 3.5 लाख रुपए का उन्होंने कहा जी गुर्दा हम ख़रीद लेंगे। तो बच्ची को हम इस मकसद के लिए यहाँ लाए हैं लेकिन बच्ची इस पर राज़ी नहीं है, इसलिए भाग के बाहर जाती है। अब उसकी माँ उसको फजाइल सुना रही है, बेटा गुर्दा नहीं निकलवाओगी तो तुम्हारे घर में फ्रिज नहीं होगी, तुम्हारे घर में वॉशिंग मशीन नहीं होगी, तुम्हारे घर में बड़ी LCD और TV नहीं होगा,
उसको फजाइल सुना रही है कि भाई तू गुर्दा निकाल ताकि ये चीज़ें तुझे तेरे घर में आ जाए। जहाँ ये मुसीबत हो वहाँ सुकून कैसे आएगा? अरे वो कौन सा बेगैरत खामंद है जो सारी जिंदगी अपनी बीवी की चीज़ों पर पलने के लिए तैयार बैठा है? वो चाहता है बना बनाया फर्नीचर भी मेरे पास आ जाए, साल जिंदगी भर के बिस्तर भी मेरे इस्तेमाल के मेरे ससुराल मुझे दे दें, और जिंदगी भर के बर्तन भी सारे इस्तेमाल के ससुराल मुझे दे दें। अरे निकम्मे तू किस काम का है? फिर तूने क्या बीवी को कमा कर देना है? निकाह के अंदर जो खामत कहता है ना कि मुझे कबूल है, कबूल का मतलब ये नहीं कि सिर्फ बीवी कबूल है, उसके सारे के सारे जिंदगी के अखराजात कबूल है, उसकी रोटी, उसका कपड़ा, उसका मकान, उसकी हर जरूरत जो है वो कबूल है। तो ये खामत की जिम्मेदारी है शादी के बाद बीवी की सारी जरूरियात, घर की सारी जरूरियात, ये बर्तन कपड़े जो भी जरूरतें हैं वो मुहैया करे। जबकि आज उल्टी सोच है, खामंद और लड़के वाले ये सोच रखे होते हैं जिंदगी भर के बर्तन बिस्तरे और ये अपना फर्नीचर, ये चीज़ें इस्तेमाल की, फ्रिज और वाशिंग मशीनें, ये ड्राई मशीनें सारी के सारी लड़की लेकर आए। इसी वजह से तलाकें हो रही, इसी वजह से माशरे में बिगाड़ आया। खामंद के जिम्मा है कि वह अपनी बीवी की सारी जरूरियात को पूरा करे। हमारे यहाँ देखिए मंगनियों पर कितना पैसा खर्च होता है, शादियों पर कितना पैसा खर्च होता है, बरातें आ रही हैं, मंगनी की बारात है जी, लड़की वाले आ रहे हैं देखने, आज ही वो मंगनी करने आ रहे हैं, गाड़ी भर के आ रही है, लड़के वाले आ रहे हैं जी मंगनी करने के लिए जी, आज वो अंगूठी पहनाएंगे, अच्छा जी गाड़ी भर के आ रही है। फिर शादी के मौका पर जो लंबी चौड़ी बारात, 300 आदमी बारात पर आया, 400 आदमी बारात पर आया, लड़की के बाप ने जो है कर्ज उठाकर जो है वो उसका इंतज़ाम किया, ये बेहूदगी है खामद वालों की तरफ से। अरे भाई अगर आप समझते हो चंद एक आदमी आ जाए निकाह के लिए तो ठीक है, निकाह के मजलिस में गवाह होना ज़रूरी है, कोई लंबा सफ़र है, हिफाजत के लिए दो चार आदमी साथ हो हर्ज नहीं, लेकिन ये जो लंबी चौड़ी बरातें आती हैं इनका तसव्वुर क्या है शरीयत? फिर अब जुल्म ये है, जुल्म पहले होता था लड़के वाले बारात लेके आए जी 50 आदमी 60-70 आदमी, अब अगले दिन वलीमा होता है तो लड़की वाले जो है 50-50, 60-60 इकट्ठे होकर वो वलीमे पर जाते हैं। ये उससे बड़ी मुसीबत खड़ी हो गई है, यानी अगर वो बारात लेकर आए हैं और गाड़ी भरकर आए हैं तो दूसरे दिन लड़की वालों ने गाड़ी भर के जाना है वलीमा खाने के लिए, खानदान का कोई आदमी रहे ना, छोटा मोटा दरमियाना, ये सारे के सारे इकट्ठे होकर गाड़ी भर के जो है ना जाए तो इनकी नाक कट जाती है, निभा इसलिए नहीं हो रहे। फिर लड़ाइयाँ होती हैं, उसने खाना अच्छा नहीं पकाया, उसने अच्छा पकाया, उसने मेरे मेहमानों को अच्छा नहीं संभाला, उसने नहीं संभाला, हाँ जी इस पे फिर जो है ना नोक झोंक शादी से ही, बल्कि मंगनी से ही शुरू होती है, मंगनी से ही शुरू होता काम, फिर निकाह तक इतनी गलत फहमियाँ फैल चुकी होती है, निकाह तक, मंगनी से लेकर निकाह तक का जो अरसा है रस्म और रिवाज की वजह से, और अपनी नाक को बचाने की गरज से जो काम होते हैं कि निकाह जो है जब हो रहा होता है तो 90% गलत फहमियाँ फैल चुकी होती हैं, तलाक तक नौबत निकाह के वक्त तक ही रुसी से पहले पहले पहुंच चुकी होती है। अब गुब्बारा फटने के करीब होता है उधर निकाह होता है तो 8 दिन नहीं गुजरते तलाक हो जाती है। ये रस्म और रिवाज लेके बैठ गए, हमें शरीयत के मिजाज को समझे, अगर हम मुसलमान हमें चाहिए मुसलमानों के तौर तरीके को अपनाएं। सारी सारी रात शादी की रात, जैसे मेहंदी की रात कहते हैं, पैसों की क्या कहते हैं, कापियों पर जो है वो पिस्टल पर कापियां रख के उनको जलाते रहे, सारी रात फायरिंग करते रहे और सारी रात खुसरे नचाते रहे और उनको पैसे देते रहे। अब जब बेचारी बच्ची घर में आई है, बहू घर में, अब उससे साबुन में भी लड़ाई हो रही है, साबुन बड़ा इस्तेमाल कर दी, रोज दिहाड़ी साबुन ले आने फिर मुका दें, पैसों की कापियां जो है वो सारी रात जलाता रहा, जरूरत की चीज साबुन तेल है, अब उस पर लड़ाई शुरू हो गई, निभा इसलिए नहीं हो रहे। शरीयत के मिजाज को, शरीयत को, दीन को हम नहीं समझ रहे। और ये तलाक के जो असबाब हैं ना जी, निभा ना होने के जो असबाब हैं बहुत सारे हैं, उसमें तो वक्त बड़ा काम है, चंद एक बातें ही कहूँगा तो फिर अगर दूसरी बात भी मैंने करनी है।
तलाक के जो असबाब जिसकी वजह से निभा नहीं होते और निकाह में बरकत नहीं होती, उसकी वजह यह है कि दोनों खानदान एक दूसरे के साथ अच्छा सलूक करने के बर्ताव में अपना सोच में नहीं होते। खावंद वाले चाहते होते हैं, लड़के वाले चाह रहे होते हैं हमारा और हमारे जितने मुतालिकीन रिश्तेदार हैं लड़की वाले उनके नीचे पर बिछाया, और लड़की वाले चाह रहे होते हैं कि हमारे जितने रिश्तेदार हैं ना लड़के वाले बस उनके नीचे जो है ना पांव के नीचे हाथ रखे। यानी एक दूसरे से प्रोटोकॉल लेने के चक्कर में और इज्जत लेने के चक्कर में लेकर खुद दूसरे की इज्जत करने के चक्कर में नहीं है। खामद जब उसके घर में बीवी के वालदैन आते हैं और बीवी की बहनें आती हैं, भाई आते हैं, तो वो आंखें सर पे रख लेता है और इस पे खुश नहीं होता, बल्कि जो है दर पर्दा इधर उधर खुसर खुसर करता फिरता है, रोजाना आ जाते हैं, ये हो गया, वो हो गया, ये हो गया, उनको सीधे मुंह से बुलाता नहीं, बात करने को तैयार नहीं है। और इधर लड़की का ये मिजाज है, उसके मेके आए तो बड़ा हंस हंस के बातें करेगी, बड़े खाने पकाएगी और भागी बड़ी भागी फिर रही होगी, लेकिन जब खामद की बहन आ गई, खामद का भाई आ गया, कोई उसका कोई अजीज आ गया घर में, अब इसकी आंखें जो है ना वो सर पे आ गई और वो कह रहा चाय बना दे, अब इधर घूम रही है बातें भी कर रही है, ना खाना बनाने को तैयार ना चाय बनाने को तैयार। यानी ये राजी नहीं है इस बात पे कि मेरे घर के अंदर खावंद के रिश्तेदारों में से कोई आए, और खावंद इस बात पे राजी नहीं है कि मेरे घर में लड़की के मेरी बीवी के जो है रिश्तेदारों में से कोई आए। अब आप मुझे जहाँ ये सूरत हाल हो तो वहाँ पर ये मामला कितनी देर तक चल सके। लेकिन अगर दोनों ये समझें कि भाई निकाह के जरिए से दोनों खानदान एक हो गए हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये निकाह का मामला जो रखा है इसमें बड़ी हिकमतें रखी हैं, एक इंसान निकाह से पहले अपने सपोर्टर कम रखता है लेकिन निकाह हो जाता है उसको ससुराल की तरफ से सपोर्ट मिल जाती है, साले सास ससुर सालियाँ, अब ये हमारे लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं इसलिए मैं कर रहा हूँ, तो इनकी तरफ से उसको सपोर्ट मिल जाती है, हमदर्दियाँ मिल जाती हैं, दुख दर्द के अंदर जो है वो सहारा बन जाते हैं। अल्लाह पाक ने ये निकाह इसलिए रखा है, अल्लाह पाक ने कुरान करीम में बतौर नेमत के इसको जिक्र फरमाया, ससुराली रिश्ते को फरमाया फजा आला हूँ नसबों व सिहरा, इंसान को हमने हसब नसब वाला बनाया और ससुराल वाला बनाया, ससुराल एक नेमत है। अब अगर बीवी ये समझे कि भई दूल्हे की जो माँ है ये उसकी नहीं मेरी भी माँ है, दूल्हे का जो बाप है ये उसका नहीं मेरा भी बाप है, इसकी जो बहनें हैं ये सिर्फ इसकी नहीं मेरी भी बहनें हैं, लड़ाई कभी भी नहीं होगी। और दूल्हा ये समझे कि भई दुल्हन की जो माँ है ये मेरी माँ है, दुल्हन का जो बाप है ये मेरा बाप है, इसके जो भाई हैं ये मेरे भाई हैं, अल्लाह पाक ने बतौर नेमत के मुझको अता किए हैं, तो आप मुझे बताएं कि उस घर के अंदर लड़ाइयाँ कितनी होंगी, तलाकें कितनी होंगी, नफरतें कितनी होंगी। असल में हमने अपने मिजाज बदले हुए, एक आदमी दो आंखों से दो रुख के साथ देखने का आदी है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, हम यहाँ खड़े हैं, बिलफर्ज रोड है और स्टॉप है हमारे इलाके का, हम गाड़ी के इंतज़ार में हैं, बिलफर्ज हमने लाहौर जाना है, गाड़ी के इंतज़ार में है या मोटरवे साथ है, चलो जी मोटरवे से यहाँ करीब से गाड़ी है, बैठेंगे, इंतज़ार में है। अब सोच क्या है, सोच यह है कि गाड़ी जो भी है ना अच्छी से अच्छी गाड़ी ये आए, जहाँ मैं खड़ा हूँ वहाँ रुके और मैं इसके अंदर बैठ जाऊँ, अच्छा ये सोच है। जब उसके अंदर बैठ जाए फौरन ज़हन बदल जाएगा, क्या अब ये गाड़ी लाहौर पहुँचने तक कहीं रुकनी नहीं चाहिए। सवाल है जो अगले स्टॉपों पर मुसाफिर खड़े हैं उन बेचारों को क्या बनेगा, जब तक गाड़ी से बाहर तक इसकी सोच और थी, गाड़ी के अंदर बैठ गए फौरन सोच बदल गई, यानी सिर्फ और सिर्फ अपना नफा इंसान सोचता है,
इज्तमाईयत और माशरती जो मुनाफे हैं इनकी तरफ इंसान का ध्यान नहीं जाता, इसी वजह से तबाहियाँ फैलती हैं। और ये हमारे माशरे के अंदर जो तलाक की कसरत से हो रही हैं, इसकी बड़ी वजह ये भी है, आने वाली बच्ची जो है, नई बहू जो, नई बीवी जो घर में आई है, उसको पहले दिन से हम समझते हैं कि हमारे और हमारी सोच होती है, फिक्र होती है कि उसको अपने मिजाज के मुताबिक चलाना है। पहले दिन से उसकी गलतियां निकालना शुरू करते हैं, सारा खानदान उसका उस्ताद बना होता है, जिसको नाक भी घर में साफ करनी नहीं आती, खुद जो है वो भी उस पर जो है ना उस्ताद होता है, झाड़ू ऐसे मारना है, बर्तन ऐसे धोने, कपड़े ऐसे धोने, बिस्तरे सीधे करने, फलां करना फलां करना। अब जो नंदे छोटी हैं घर में, उनकी कुछ सुनता नहीं है, वो भी जो है अपने भाई की बीवी पर, जो उससे उम्र में बड़ी है, उस पर रोब झाड़ती है। अरे मेरे भाइयों, जो बच्ची निकाह कर आपके घर में आई है, निकाह उसका हुआ, उसकी मिसाल एक उस नए नवेले पौधे की सी है, जिसको एक जगह से उखेड़ कर दूसरी जगह पर लगाया गया। एक पौधा है हमारे यहाँ तो देहाती लोग हैं, पनीरी जो है ना वो उगाते हैं ना, पनीरी उगाने के बाद फिर उसको जो है ना एक तरतीब से खेत में लगाया जाता है, तो पनीरी उगाने के बाद जब उसको खेड़ते हैं दूसरी जगह पर लगाते हैं, तो नई जगह पर जब वो पौधा आता है तो उस बेचारे को संभलने में कुछ वक्त लगता है। वो जब उसको वहाँ लगाते हैं, उसके पत्ते मुरझा जाते हैं, उसकी शाखें मुरझा जाती हैं, और यूँ महसूस हो रहा होता है कि ये अभी बेचारा गया और इससे कोई नफ़ा नहीं होगा, बिल्कुल फूलेगा नहीं, फलेगा नहीं, इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन जब उसी की देखभाल की जाती है, उसको पानी दी जाता है, उसको मूसी जड़ी बूटियों से बचाया जाता है, उसकी हिफाजत की जाती है, तो वही पौधा जो गर्दन गिरा चुका होता है वो अपनी गर्दन खड़ी कर लेता है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने पाँव पे खड़ा होता हुआ आखिरकार एक तनावार दरख्त बन जाता है, और फिर उससे फल भी उसको फल भी लगते हैं, उसको फूल भी लगते हैं। तो ये जो पौधा एक जगह से दूसरी जगह पर आया, वक्ती तौर पर इस पर हालात ऐसे आते हैं, उसको दूसरे माहौल में एडजस्ट होने के लिए एक वक्त चाहिए। जो बच्ची आपके घर में निकाई आई है, उसको इस नए माहौल में एडजस्ट होने के लिए कुछ वक्त चाहिए। सास को भी चाहिए, ससुर को भी चाहिए, खामत को भी चाहिए, नंदों को भी चाहिए कि उस बेचारी को कुछ वक्त दे संभलने का। और वही जिस बेचारी का 8-10 दिन पहले दिल नहीं लगता, बेचारी अपने माँ बाप को छोड़ के आई, बहन भाइयों को छोड़ कर आई, अभी तो उस बेचारी की यादें जो है ना घर से जो है ना टूटी नहीं होती, और वक्तन फवक्तन बेचारी छुप के जो है ना वो रोती होती है, कभी किसी को याद कर, कभी किसी को याद करके। लेकिन जब यहाँ अजनबियत होती है और तरह तरह की बातें सुननी पड़ती हैं दूसरे तीसरे दिन ही, हाँ जी इसने जो है ना वो आटा गूंदा तो उसमें से बाल क्यों निकल आया, सालन पकाया तो मिर्चें तेज़ क्यों थी, झाड़ू दिया तो फलान जगह से ये कोई तिनके छोड़ दिए, और ये फलाना बर्तन सही तरह नहीं धोए, जैसा। अब ये बातें जब शुरू पहले दिन से उस बेचारी को सुनने के लिए मिलती हैं, हर घर के फर्द की तरफ से हर आदमी उस पर उस्ताद और टीचर लगा होता है, वो बेचारी परेशान हो जाती कि मैं किस कैद खाने में आ गई। मेरे भाई मेरी बात याद रखना, इस हवाले से मैं आखिरी बात अर्ज करता हूँ, जो बच्ची आपके घर में निकाली आती है, आपने उसको कोई पैसे तो नहीं दिए, वो कीमतन तो नहीं खरीदी। हमारे यहाँ तो ये यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में खासतौर पर ऐसा रिवाज नहीं है कि लड़की वालों को 10-15 लाख रुपया देना पड़ता हो निकाह के लिए, इन लड़की की कीमत अदा करनी पड़ती हो, ऐसा तो नहीं, ऐसा नहीं है। वो मुफ्त में बीवी मिल जाती है, उसकी कोई कीमत देनी नहीं पड़ती, और जब मुफ्त में मिल जाती है उसकी कदर क्यों नहीं करते। अब उसको बार बार हर बात पे तंग करना कि वो बेचारी आगे बोलने पे मजबूर हो जाए, तो ये माशरे की तबाही है। उसकी हमने कीमत नहीं दी, ये वालदैन की मेहरबानी और अल्लाह रब्बुल इज्जत का करम है
उसने ये निज़ाम चलाया है, उसने ये निज़ाम चलाया है कि एक बाप अपनी बच्ची की 16 साल 20 साल तरबियत करके उसको हमारे हवाले कर देता है और पाल पोस के बड़ा करके जब वो सहारा बनने काबिल होती है, घर का घर संभालने के काबिल होती है, घर का काम करने के काबिल होती है, उस वक्त वो बगैर कीमत के तुम्हारे सुपुर्द कर देता है। तो ये एक बहुत बड़ी अल्लाह पाक की तरफ से नेमत है, इसकी कदर करने की जरूरत है। हमने उसके पैसे नहीं दिए, लिहाजा हमें चाहिए कि हम उस बच्ची के साथ ऐसा सलूक ना करें जैसा कि हमने उसको पंजाबी में कहते हैं मुल खरीदा है। अरे भाई वालदैन का शुक्रिया अदा करो, उन्होंने जवान करके पाल पोस के हमारे वाले कर दी, अब जो है वो हमारी खिदमत करती है, हमारे खानदान की जो है वो इज्जत का सबब है और बेचारी सारा दिन भागी फिर रही है। ये तो हमारे लिए एहसास की बात है, इस पर हमें वालदैन का शुक्रिया अदा करना चाहिए। नौजवानी में आदमी को बातें बसा औकात समझ में नहीं आती, थोड़ी सी उम्र गुजरती है फिर समझ में आती। बाहर कैफ ये निकाह और निभा, ये हमारे माशरे के दो बड़े ऐसे मसले हैं जो हमारे माशरे को खाए जा रहे हैं। निकाह नहीं हो रहे। अरे भाई लोग कहते हैं, नौजवान से कहो पूछो, बतौर मजाक की बस औकात कहता है ना मैं नहीं हरे सूढ़ी चढ़ना निकाह के मामले में, मैंने अभी असूल, मेरा कोई प्रोग्राम नहीं है असूल चढ़ने का, फांसी लगने का। यानी अब ये क्यों, ये बतौर मजाक के अगरचे कहा गया, क्यों कहा गया? हमने निकाह का और निभा का वो तरीका और वो डिसिप्लिन जो शरीयत ने दिया वो अपनाया नहीं, इसलिए। वगरना तो बीवी इंसान की बेहतरीन राजदान, बेहतरीन खिदमत गुजार है। निकाह के बाद, तो निकाह से पहले जब आदमी जवान होता है तो जवान होने के बाद जो मसाइल हैं इंसान के साथ लगे हुए, इंसान खुद समझता है कि घर में बहनें जवान हैं, कपड़े धो के देती हैं, खाना पका के देती हैं, सारे काम करती हैं, बहनों की शादी होती है, माँ बूढ़ी होती है, बसा औकात माँ अपने जवान बच्चों के तकादे पूरे कर सकती है, बस औकात बुढ़ापे की वजह से नहीं कर सकती। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बीवी का सहारा दिया है जो निकाह के वक्त से लेकर सारी जिंदगी अपने खामंद की खिदमत करती है और बेलौस खिदमत करती है। हकीकत बात है, बीवी की कदर करने वाले बन जाए। आजकल कोई आदमी अगर बीवी के हकूक पूरे करता है और उससे खुश रखता है, कहते रन मरीद हो गए। इसका देखें, ये मजाक अपनी जगह पर है। शरीयत ने जो है ये हमें हुक्म दिया है कि हम अपनी बीवी की ज़रूरियात को समझें, लेकिन बसा औकात तकाबल हो जाता है बीवी का और माँ का। तो इस मौके पर बीवी को बीवी रहने दें और माँ को माँ रहने दें, बीवी को माँ ना बनाएं, माँ के हकूक माँ को दें और बीवी के हकूक बीवी को दें, फिर माशरे में तबाही नहीं आएगी। और माँ को भी चाहिए कि अपने बेटे, अपने ख़ानदान, अपने इसका, अपनी इज्जत का और अपने इस मामले का ख्याल रखे। इस तरह के मामला ना करे कि वह बस हर वक्त यही जिताने के चक्कर में कि मैं माँ हूँ, लेता बात मेरी माँ हो, चाहे मैं सही हूँ चाहे गलत हूँ। माँ को चाहिए कि अगर वो माँ है, अपने बेटे के मुस्तकबिल की तबाही ना सोचे। छोटी छोटी बात पर कहना शुरू कर दिया, हाँ जी इसको तलाक क्यों नहीं देते, यानी उसकी खुशी इस बात में है। आजकल की माँ जो है बस उनकी खुशी इस बात में है, खामद आए घर में आते ही ना पहले बीवी की लतरेशन करे, 15-20 जूते बगैर किसी वजह के उसको लगाए, अब माँ बड़ी खुश है। इतना थल्ले ला के रखो, जुत्ती थल्ले ला के रखो, ये माँ की सोच है। यानी बेटा घर में आए, आते ही पहले बीवी की लतरेशन करे। अगर वो बेचारा बीवी के पास खड़ गया, उसने कोई हाल वाल पूछ लिया, उसके साथ हंस पड़ा, देखो देखो इसको देखो, आता ही आती क्या, यानी ये माँ की हालत है। हालांकि दुनिया के अंदर इंसान का सबसे खैर खा रिश्ता माँ का होता है, माँ अपनी औलाद से बड़ी मोहब्बत करती है, लेकिन जब औलाद जवान हो जाती है तो माँ फिर जो है उसकी खुशी यही होती है कि बस अब मैं गलत हूँ चाहे सही हूँ,
बेटा सिर्फ और सिर्फ मेरी सुने और बीवी की कुछ ना सुने। ऐसे मौके पर माँ को माँ रहने दें और बीवी को बीवी रहने दें। हर एक के मिजाज की रियायत करते हुए अपने मामलात को चलाएं। बीवी के हकूक दें, माँ को माँ के हकूक दें। माशरे में लड़ाइयाँ नहीं होंगी, माशरे में फसाद नहीं होगा। हमारे माशरे में जो निभा नहीं हो रहे, उसकी ये बड़ी वजूहात में से एक वजह यह भी है, तो जो करना अपने लिए आसानियाँ चाहता है खावंद और बीवी पर पाबंदियाँ लगाता है। अपने लिए आसानियाँ चाहता है कि मैं जो करूँ जैसे करूँ, बीवी और कोई भी मुझसे पूछे ना मैं क्या कर रहा हूँ, और बीवी पर पाबंदी है, तूने फलाने को फ़ोन नहीं करना, फलाने के घर नहीं जाना, फलाना आए तो उसको बुलाना नहीं है, ये है और वो है। अपने लिए आसानियाँ और बीवी के लिए पाबंदियाँ, ये रास्ते तलाक की तरफ जाते हैं, ये रास्ते निभाग की तरफ नहीं जाते। बाहर क्या हमारे माशरे में निकाह नहीं हो रहे, जिस माशरे में निकाह कम होते हैं उस माशरे में जिना ज़्यादा होते हैं। यूरोपीय ममालिक में आप देखें, वहाँ निकाह कम हो गए, इस वजह से वहाँ जिना ज़्यादा हो गए। जिस माशरे में निकाह ज़्यादा होंगे वहाँ निकाह जिना कम होंगे। यूरोपीय ममालिक में निकाह कम हो रहे हैं, उसकी वजह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कानून के खिलाफ चलना है। अल्लाह पाक ने कानून बनाया, निकाह हुआ, निकाह के बाद मियां बीवी की अगर नहीं बनती तो खावंद तलाक दे सकता है। तलाक का किसको है? खावंद। यूरोप ने इस कानून को तस्लीम नहीं किया कि ये क्या बात है जी, खावंद बीवी को तलाक दे सकता है, बीवी खावंद को तलाक क्यों दे सकती। कानून पास किया कि बीवी भी खावंद को जब चाहे तलाक दे सकती है, और ये भी कानून पास कर दिया कि जिस बीवी को तलाक हो जाए, चाहे खावंद है चाहे खुद दे दे, तो खावंद की आधी जायदाद की बीवी मुस्तहक होगी। यूरोपीय मालिक में अब ये तमाशा बन गया, निकाह एक तमाशा बन गया। औरतें निकाह करती, 2 महीने 3 महीने 4 महीने के बाद जो है बगैर किसी वजह के अपने खामत को तलाक दे देती, और उसकी आधी जायदाद लेके हथिया के आराम से दूसरी जगह निकल जाती। साल के अंदर 4-5 निकाह कर लिए, 4-5 आदमियों का माल हथिया लिया, ये एक तमाशा बन गया। औरत के हाथ में जब लगाम दोगे तो काम तो खराब होगा ना। अब उसका नतीजा ये हुआ, जब औरत को तलाक का इख्तियार दिया गया, औरत जज्बाती होती है, छोटी छोटी बात पे जो है वो गुस्से में उतर आती है, तो औरतें तलाकें दी और खामदों की आधी आधी जायदाद पर कब्जा किया, तो लोग शादियों से मुतनफर हो गए कि अब शादी नहीं करेंगे, क्या पता जिससे शादी कर रहे हैं महीने बाद तलाक दे कहीं और चल जाए, और आधी जायदाद सारी ज़िंदगी मैंने कमाई है वो आधी लेकर भाग जाए। इसलिए अब वहाँ पर मर्दों ने निकाह कराने छोड़ दिए और गर्ल फ्रेंड का सिस्टम शुरू कर लिया। ये जो बदकारी फैली है, इसका सबब ये चीज़ है, अल्लाह पाक के कानून से बगावत। तलाक का हक अल्लाह पाक ने फरमाया किसको है? मर्द को, औरत को नहीं है। उन्होंने औरत को दिया तो माशरे के अंदर तबाही फैल गई, और अब निकाह नहीं होते, लोग डरते हैं निकाह करते हुए भी निकाह करेंगे, औरत जो है तलाक दे के आधी जायदाद लेके फरार हो जाएगी, हमारे लिए मसाइल है। इसलिए अब जिना को उरूज हो रहा है। जिस माशरे में निकाह कम होंगे उस माशरे में जिना ज़्यादा होंगे। इसलिए शरीयत ने जो मिजाज दिया ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दीन इस्लाम की नेमत अता फरमाई है, ये बहुत बड़ी नेमत है। इसकी वजह से जैसा सुकून, जैसा कैसा भी है हमारे घरों के अंदर है, मगरबी ममालिक के अंदर इसका तसव्वुर भी नहीं है। एक आदमी मुझे कहने लगा कि तलाक का इख्तियार मर्द को है, औरत को क्यों नहीं है? कि जी मर्द औरत को तलाक दे सकता है, औरत जो है वो मर्द को तलाक नहीं दे सकती। मैंने कहा इसलिए कि अल्लाह पाक कुरान करीम फरमाया अर्रिजालु कवामून अलन निसा, मर्द जो है ना ये औरतों पर निगाहबान निगरान है, उनके सरबरा हैं। वजह यह कि मर्द में आम तौर पर हौसला अकल और घर चलाने का डिसिप्लिन, उसका चलाने का जो है वो मादा और सोच और फिक्र ज़्यादा होती है,
औरत जो है बनिस्बत मर्द के कम अकल होती है आमतौर पर, इल्ला माशाल्लाह, जज्बाती ज्यादा होती है, दूर रस नताए सोच नहीं सकती, उसके फैसले अक्सर जज्बाती से मबनी होते हैं। इसलिए शरीयत ने औरत को तलाक देने का इख्तियार नहीं दिया। आपने देखा नहीं कि वक्त वक्त तक आप उसके साथ नेकी करते रहो, थोड़ी सी परेशानी पहुंच जाए फोन के तेरे घर तुम कहीं सुख वेखे ही नहीं, यानी सारी जिंदगी की खिदमत पे पानी फेर देती है। ये चीज जो है कि औरत जज्बात पे है, आमतौर पर फैसले औरत के जज्बात पे होते हैं। एक दिन बुढ़ी ने कार सुरखी बॉर्डर ना लिया कहता उन्हें कहना तेनू तलाक। अगर औरत को तलाक का इख्तियार दिता जाए, थोड़ी जी खिलाफ तबीयत बात पेश आई, फौरन तलाक, सारे रंडे फेरनगे फिर। इसलिए मर्द हौसला मंद होता है, अक्लमंद होता है, दूर रस फैसले करना जानता है। इसके फैसले आमतौर पर जज्बात अपनी नहीं होते, इसलिए तलाक देने का अख्तियार मर्द को है, औरत को नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है हमें निकाह के इन मामलात को हुस्न खूबी के साथ चलाने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।